दोस्तों, क्या सच में इस कमाल के कागज पर एक लिक्विड डालने पर यह फूलकर बहुत कमाल का दिखने लगता है। मेरी तरह इस लड़के को भी इस वायरल वीडियो पर यकीन नहीं होता और वह इस कमाल के कागज को मंगा लेता है और वह इस कागज को बॉक्स से बाहर निकालकर उसे अच्छे से लगाने लगा है और उसे अच्छे से लगाने के बाद उसमें एक लिक्विड डालकर रख देता है। क्या उस वायरल वीडियो में दिखाएं अनुसार होगा? उसे देखने से पहले अगर आप बजरंगबली के भक्त हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट में जाकर जय बजरंग बली लिख दो। अरे वाह दोस्तों, लिक्विड को डालने के थोड़ी देर में देखने पर ये तो फूल जाता है और कमाल का दिखने लगता है।